Okay, so welcome back again to another episode of Boosting Your Performance. So today I'm going to talk about the same concept which I explained in the last one, but I'm going to tell things in more detail a little bit. So this is a method which has been followed by many people, and I want to just give one short story. Ek chota story batana chahta hu before I tell about this. So there was one student who was one of my close friends, and we were studying in our batch. We gave our advanced in 2015, and during that performance, during that preparation, one of my friends was there who was not very intelligent and was also not that, you know, genius or brilliant kind of person. In 10th standard, he got around 70%, and during the test which we used to give in our institute, he was not getting good marks. He was getting 40%, 20%, very less marks he was getting. And no one expected him to crack the examination, crack JEE mains and what is pick up advance. So no one was thinking ki wo mains crack kar payega. And like this, the student was studying. But suddenly what happened, while he was in 11th standard, his performance was not that good. He was not improving much. Jyada improve nahi kar pa raha tha. But जब उस 12th में आया, तब उसमें सडनली एक बहुत ड्रास्टिक चेंज आया. सो ही वाज स्टार्टिंग टू इम्प्रूव हिज परफॉर्मेंस. उसका परफॉर्मेंस इम्प्रूव होने लगा. ही वाज सडनली गेटिंग गुड मार्क्स, एंड सडनली ही वाज गेटिंग मोर कॉन्फिडेंट. सडनली इन ऑल द सब्जेक्ट्स ही सीम दैट ही वाज गोइंग टू बी, यू नो, इन द टॉप 10 ऑलवेज. सडनली हिज परफॉर्मेंस स्टार्टेड टू पीक, एंड ऑल ऑफ अस वर वेरी सरप्राइज्ड कि अचानक से क्या हो गया ये, यू नो. This friend of us suddenly, from very mediocre performance, he was just able to basically just be there, and suddenly he was able to boost his performance so much. So as the name of the seminar is Boosting Your Performance, so I want to tell a secret which he followed. Okay, and it's a very simple thing. Many times students, while preparing for JEE mains or NEET, they become so afraid, and unko lagta hai ki ye to exam bahut tough hai, to hoga hi nahi humse, and ye ho. And students, they start to panic, and they don't prepare in a very focused, calm and composed manner. So today I want to share ki what he did to improve his performance so much. Theek hai, bahut simple si cheez hai, and just this thing he followed in whatever preparation he was doing. Okay, so he told that only thing he followed, which his teacher had told, is you have to organize yourself. ओके, आपको खुद को ऑर्गेनाइज करना है, बस एक चीज है. नाउ ऑर्गेनाइज करना मतलब क्या ऑर्गेनाइज करना है? सो बेसिकली यू हैव टू ऑर्गेनाइज हाउ यू प्रिपेयर और हाउ यू अटेम्प्ट द क्वेश्चंस. सो फर्स्ट इम्पोर्टेंट थिंग इज यू शुड हैव अ सेपरेट नोटबुक, सेपरेट प्रैक्टिस नोटबुक. ओके, फॉर ऑल द सब्जेक्ट्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स. If you have maths and if you have biology, physics, chemistry, biology. So there should be a separate practice notebook for whatever questions you are attempting and you are doing for practice. Uska alag se notebook hona chahiye. Okay, that is very important. So there should be separate notebooks for practicing physics, chemistry, maths. Okay, and very importantly, there should be no rough book. There should be no rough copy. ओके, ये बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है. सो जो भी क्वेश्चन आप रफ कॉपी में करते हैं ना, वो क्वेश्चन हमेशा के लिए रफ हो गए. ठीक है, सो इफ यू वांट टू रिवाइज दिस क्वेश्चंस लेटर ऑन, आपको कहीं मिलने नहीं वाले. ठीक है, सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि व्हाट एवर क्वेश्चंस यू आर अटेम्प्टिंग, व्हाट एवर क्वेश्चंस यू आर प्रैक्टिसिंग, यू शुड डू इट इन अ सेम नोटबुक. सो फिजिक्स के जो भी क्वेश्चंस कर रहे हैं एक ही नोटबुक में, केमिस्ट्री जो भी क्वेश्चंस कर रहे हैं एक नोटबुक में, मैथ्स भी एक ही नोटबुक में. बेटर इट कैन हैव, यू कैन हैव अ हार्ड बाउंड कॉपी लाइक दिस, एंड उसमें आप क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं. ठीक है, सो ये पहला चीज़ हो गया, बहुत सिंपल चीज़ है. द सेकेंड थिंग विच ही टोल्ड वॉज यू शुड मेक अ प्रॉपर इंडेक्सिंग. ठीक है, सो इंडेक्सिंग का मतलब क्या है? बेसिकली इंडेक्सिंग हम बचपन से करते हैं. ऑन द फर्स्ट पेज ऑफ द बुक और फर्स्ट पेज ऑफ द नोटबुक, यू वुड गिव द सीरियल नंबर, यू गिव द टॉपिक, वॉट एवर द टॉपिक इज, गिव द पेज नंबर ऑल्सो. ठीक है, सो इससे क्या होता है, बेसिकली आपको पता चलता है कि आपने क्या क्या सॉल्व किया, आपने एक्जैक्टली क्या क्या क्वेश्चन अटेम्प्ट किए,
आपने एग्जैक्टली क्या क्वेश्चंस, कौन सा टॉपिक प्रैक्टिस किया, कौन सा टॉपिक छूटा हुआ है, एंड इफ यू वांट टू रिवाइज समथिंग आल्सो यू कैन गो बैक एंड जस्ट सी द इंडेक्स. सो दिस सिंपल थिंग विल मेक थिंग्स वेरी क्लियर, दिस सिंपल प्रैक्टिस. हमको लगता है कि बचपन में हम तो करते थे ये सब, यू नो, अभी तो हम बड़े हो गए, जेई प्रिपेयर कर रहे, नीट के लिए कर रहे, तो ये सब चीज़ तो जरूरी नहीं है हमारे लिए, ठीक है. बट दैट इज अ वेरी बैड कंसेप्शन. इफ यू मेक दिस इंडेक्स नाइसली, देन दैट विल गिव यू लॉट ऑफ कॉन्फिडेंस कि नहीं, यू हैव प्रिपेयर्ड नाइसली, यू हैव डन योर पार्ट, एंड यू नो यू आर गोइंग टू डू वेल इन द एग्जाम. और वी थिंक कि अरे इफ यू डोंट हैव प्रॉपर इंडेक्सिंग, इफ यू डोंट नो वेर यू हैव सॉल्व, तो पता नहीं किया कि नहीं, वो क्वेश्चन टॉपिक कभी किया था, वो क्वेश्चन कभी किया था, एंड लॉट ऑफ कॉन्फिडेंस इज लॉस्ट ड्यू टू दिस. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप प्रॉपर इंडेक्सिंग बनाए, ठीक है. सो इंडेक्सिंग भी आपको पता है कैसे फॉर्मेट में रह सकते हैं. सो इफ दिस इज द फर्स्ट पेज, दिस सीरियल नंबर वन सपोज, तो जो भी आप सॉल्व कर रहे हैं इसमें एक्सरसाइज थ्री, आप सपोज यू आर सॉल्विंग एक्सरसाइज थ्री, पेज नंबर यू कैन मेंशन इट हियर, ठीक है. सो दिस सिंपल एक्टिविटी जब भी आप प्रैक्टिस करते हैं उससे आपको पता चलता है कि आपने कौन सा अटेम्प्ट किया, व्हाट क्वेश्चन यू हैव अटेम्प्टेड, व्हाट यू हैव डन, एंड देन नेक्स्ट नेक्स्ट डे या फिर जो भी आप नेक्स्ट कर रहे हैं, तो वर्कशीट आप सपोज सॉल्व कर रहे हैं, उसके बाद DPP सॉल्व कर रहे हैं, राइट. सो वॉट एवर यू आर सॉल्विंग यू जस्ट नोट इट डाउन इन अ प्रॉपर इंडेक्सिंग, ठीक है. इससे क्या होगा कि आपको पता चलेगा कि आपने एग्जैक्टली क्या सॉल्व किया, एंड आपको पता चलेगा कि आपको क्या करना है अभी, ठीक है. सिंपल चीज़ है. सो दिस इज द सेकेंड थिंग, मेक प्रॉपर इंडेक्सिंग, ठीक. नाउ थर्ड इम्पॉर्टेंट थिंग इज, नाउ हाउ डू यू अटेम्प्ट एग्जैक्टली, हाउ डू यू अटेम्प्ट दीज क्वेश्चंस, ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है. सो जो क्वेश्चंस आप कर रहे हैं अभी, इसको कैसे अटेम्प्ट करना चाहिए. सो सपोज दिस इज द पेज ऑफ योर नोटबुक, ऐसा आपका पेज है, ठीक है. सो सपोज यू आर डूइंग एक्सरसाइज थ्री, केमिकल इक्विलिब्रियम का एक्सरसाइज कर रहे हैं. सो दिस इज अ केमिकल इक्विलिब्रियम एक्सरसाइज यू आर सॉल्विंग. सपोज इसमें पहला क्वेश्चन है आपने अटेम्प्ट किया, जो भी यहाँ पे सॉल्व किया, तो यू ट्राई टू सॉल्व द क्वेश्चन, यू विल एबल टू सॉल्व, हो जाएगा या फिर नहीं होगा, ठीक है. सपोज हो गया, देन सेकंड क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किया, नहीं हुआ, थर्ड क्वेश्चन अटेम्प्ट किया, नहीं हुआ, फोर्थ क्वेश्चन अटेम्प्ट किया, नहीं हुआ, ऐसे करते करते आपका यू नो सपोज 30 क्वेश्चन है इसमें, तो इन योर नोटबुक देर शुड बी अ मार्किंग टिल क्वेश्चन नंबर 30, ठीक है. तो ऐसा हो सकता है कि आउट ऑफ 30 क्वेश्चन यू आर एबल टू डू ओनली 4 क्वेश्चन करेक्टली, एंड 26 क्वेश्चन आपसे हुआ नहीं, ठीक है. तो ऐसा हो सकता है. तो कभी कभी बच्चे क्या होते हैं कि देखते कि अरे 4 ही क्वेश्चन हो रहा है, अभी तो मेंस आने वाला है, कुछ आता नहीं है, तो फॉर्मूला भूल गए, कैसे होगा, कुछ नहीं होगा मेरे से, एंड बच्चे लोग कॉन्फिडेंस लूज कर जाते हैं, दे गेट इन अ स्टेट ऑफ पैनिक एंड दे लूज कॉन्फिडेंस अननेसेसरीली, ठीक है. तो सिंपल चीज़ है, अगर आपको सब कुछ आता ही है, 30 क्वेश्चन में अटेम्प्ट किया अपने, 30 में 30 अगर आता ही है, तो प्रिपेयर करने का तो जरूरत नहीं जेई के लिए, नीट के लिए, सबको पहले से ही आता ही है, ये सब प्रिपरेशन की जरूरत क्या है. सो यू शुड हैव द करेज, ऑनेस्टली स्पीकिंग आपको करेज होना चाहिए कि मुझे नहीं आता, या फिर एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम आई एम नॉट एबल टू डू. सो यू शुड हैव दैट करेज एंड यू शुड पुट योर एफर्ट्स टू लर्न व्हाट आर द क्वेश्चंस ऑफरिंग यू, ठीक है. सर कि अरे नहीं आता हमको, तो बहुत सारे एक्चुअली रियल डेंजर इज नॉट दैट आपको क्वेश्चन आ नहीं रहा है, रियल डेंजर ये है कि आपका कॉन्फिडेंस लूज करके बैठे, और आपको सिर्फ 15 क्वेश्चन ही हो रहा है, एंड यू लूज द कॉन्फिडेंस कि अरे नहीं 15 क्वेश्चन तो नहीं हो रहा है. सो दैट इज वर्स, बेटर कि आपका 3-4 क्वेश्चन नहीं हो रहा है, बट यू हैव द जील एंड यू हैव द करेज कि ठीक है इतना क्वेश्चन हो रहा है, बट आई एम हियर टू लर्न, सो आई एम गोइंग टू लर्न दिस 26 क्वेश्चन नाउ, ठीक है. सो दैट शुड बी द एटीट्यूड टू गो अहेड. इट्स नॉट दैट ये एग्जाम कुछ टफ होता है, अननेसेसरीली बच्चे लोग पैनिक हो जाता है, एंग्जाइटी लेता है, ठीक है. सपोज यू आर एबल टू डू द 4 क्वेश्चन ओनली, 26 क्वेश्चन आपसे नहीं हुआ, ठीक है. तो मान लो 1 हो गया, 2 नहीं हुआ, 3 हो गया, बहुत सारे क्वेश्चन नहीं हुए, ठीक है. ना आफ्टर दिस, अब जो बचा हुआ क्वेश्चन है उसको आपको सीखना है, राइट. सो आफ्टर दिस व्हाट यू शुड डू, इसका जो रेमेडी है आपका, the remedy should be simple. First you refer the solution, ठीक है. सो जो भी सोल्यूशन हम लोग प्रोवाइड करेंगे यू शुड रेफर इट. सो सपोज सोल्यूशन देखने के बाद आपसे 10-15 क्वेश्चन और हो गए, ठीक है. तो आफ्टर सोल्यूशन ये थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, सपोज 20 क्वेश्चन हो गए एंड 10 क्वेश्चन सपोज नहीं हुए, आफ्टर रेफरिंग द सोल्यूशन ऑल्सो, ठीक है. देन आफ्टर इट यू कैन रेफर टू योर फ्रेंड्स,
और टीचर्स, ठीक है? तो जब भी आपका सपोज इवन आफ्टर सीइंग द सॉल्यूशंस आपसे डाउट्स क्लियर नहीं हो रहे, तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू, आपको अप्रोच करना चाहिए हमको, ठीक है? बहुत जरूरी है. एंड यू कैन अप्रोच, यू कैन मैसेज सर कि दिस क्वेश्चन आई एम नॉट एबल टू डू, कैन गिव सम पर्सनल टाइम, ठीक है? सो वील डू द डिस्कशन. ऑब्वियसली क्लास में डिस्कशन करते ही है, एंड सपोज डिस्कशन करने के बाद भी आपको नहीं समझ में आ रहा है, तो आप पर्सनली कैन गिव सम टाइम, ठीक है? सो वी आर अवेलेबल फॉर ऑल ऑफ यू ऑल. तो जब भी पर्सनल टाइम चाहिए जस्ट मैसेज, देन वी कैन फिक्स अ टाइम एंड एंड कैन एक्सप्लेन दैट टॉपिक, वी कैन एक्सप्लेन दैट ब्रीफ टॉपिक टू यू जब भी आपको चाहिए, ठीक है? सो ऐसे करते करते व्हेन आपको टीचर के साथ इंटरेक्शन हो जाता है, तो मान लो आपको 5-6 क्वेश्चन, 3-4 क्वेश्चन सपोज नहीं हो रहे हैं, एंड बाकी मैक्सिमम क्वेश्चन 25-26 क्वेश्चन हो गया आपके, ठीक है? सो दैट मीन्स कि आपका टॉपिक हो गया, तो यहाँ पर टिक मार सकते हैं कि ये टॉपिक का एक्सरसाइज जो आपने अटेम्प्ट किया था वो हो गया आपका, ओके? सो कभी ऐसा नहीं होगा कि यू विल गेट 100% ऑल द क्वेश्चंस करेक्ट इन वन गो, ठीक है? अभी तो टाइम भी थोड़ा कम है, सो इफ यू गो बिहाइंड इट 100% भी हो सकता है. सपोज 100% नहीं भी हो रहा है, 25-26 ही क्वेश्चन हो रहा है, सो नो वरीज, ठीक है? आते 90% मीन्स गुड इनफ, यू कैन गो टू द नेक्स्ट टॉपिक, ठीक है? सो ऐसे करते करते आपका धीरे धीरे पूरा एक इंडेक्स बनेगा, इन विच यू आर अटेम्प्टिंग ऑल द क्वेश्चन वेरी सिस्टमेटिकली, यू आर राइटिंग द सोल्यूशंस. तो सोल्यूशन को आप यहाँ पे लिख सकते हैं आफ्टर रेफरिंग, आफ्टर आस्किंग द डाउट्स, ठीक है? तो इसमें आपको एग्जैक्टली पता है कि आपके कौन से क्वेश्चन फर्स्ट अटेम्प्ट में हो गए थे, कौन से क्वेश्चन डाउट डिस्कस करने के बाद हुए, कौन से क्वेश्चन सोल्यूशन देखने के बाद हुए. सो ऑल दिस थिंग्स विल बी वेरी क्रिस्टल क्लियर इन योर नोटबुक, ठीक है? एंड जब आपको रिवाइज करना है तो यू डोंट हैव टू डू न्यू क्वेश्चन, आपको यही क्वेश्चन देख के जस्ट सीइंग दिस यू विल अंडरस्टैंड एंड यू विल फील सो क्लियर कि यस यह टॉपिक हमको आता है अच्छे से, एंड दैट विल गिव यू लॉट ऑफ कॉन्फिडेंस, ठीक है? सो ये इंपॉर्टेंट चीज है. सो वन मोर पॉइंट आई वांट टू मेंशन बिफोर आई गो अहेड, इसमें जो सॉल्यूशन वाला पार्ट है, ठीक है? तो जनरली बच्चे क्या करते हैं, पहला क्वेश्चन करते ट्राई, क्वेश्चन नहीं होता है तो इमीडिएटली सॉल्यूशन देख के सॉल्यूशन देखते हैं, ठीक है? फिर सेकंड क्वेश्चन ट्राई करते, फिर से सॉल्यूशन देखते हैं, ठीक है? ऐसे नहीं करना, दिस इज वेरी बैड हैबिट, बिकॉज इन द एग्जाम यू विल नॉट गेट सॉल्यूशंस टू राइट योर आंसर्स. सो जो भी आप क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर रहे, पहला करो, दूसरा करो, तीसरा करो, कुछ नहीं आ रहा तो भी यू शुड डू टिल द एंड. जो भी क्वेश्चंस आपको प्रिस्क्राइब्ड है यू डू ऑल द क्वेश्चंस टिल द एंड, 30 क्वेश्चंस है, 25 क्वेश्चंस है, एंड देन आफ्टर दैट यू रेफर द सॉल्यूशन. आफ्टर यू शुड रेफर द की फर्स्ट, देन यू शुड रेफर द सॉल्यूशंस, ठीक है? तब यू लर्न एक्चुअली, नहीं तो क्या हम क्वेश्चन देख के सोल्यूशन देखते हैं, क्वेश्चन देख के सोल्यूशन देखते हैं, सो यू नॉट लर्न मच, आपको कॉन्फिडेंस नहीं आएगा बिल्कुल, पढ़ाई करने में भी अच्छा नहीं लगेगा. सो ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है? सो लाइक दिस व्हेन यू डू अटेम्प्टिंग, सो आपका सपोज 1 महीना हो गया, 1.5 महीना हो गया, 2 महीना हो गया, आफ्टर दैट यू हैव एंटायर इंडेक्स ऑफ हाउ यू हैव अटेम्प्टेड, हाउ यू हैव प्रोग्रेस थ्रू आउट द एंटायर प्रिपरेशन, एंड दैट विल गिव यू लॉट ऑफ कॉन्फिडेंस, ठीक है? एंड सपोज कोई टॉपिक रिवाइज ही करना है तो 10-15 दिन बाद सपोज कोई टॉपिक देखना है आपको, सो यू कैन जस्ट गो टू एक्सरसाइज 3, यहाँ पे एक्सरसाइज 3 में आ गए, ठीक है? उसको आपने देख लिया पूरा, ठीक है? ये क्वेश्चन हुआ था, ये क्वेश्चन नहीं हुआ था, ये क्वेश्चन ऐसे ऐसे करना है, इसमें इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ठीक है? हो गया, सो उसको टिक कर दो, फिर से अगर दूसरे कलर से कर सकते हैं, देन यू कैन गो टू द नेक्स्ट टॉपिक, उसको भी रिवाइज कर सकते हैं, उसको टिक कर सकते हैं, ठीक है? सो ऐसे करते करते नाउ आपका रिविजन भी होता रहेगा, एंड दैट विल गिव यू लॉट ऑफ कॉन्फिडेंस. बस इतना आप करो, इट इज़ गारंटीड कि आप ट्रमेंडस इंप्रूवमेंट करेंगे आपके परफॉर्मेंस में. जो भी आपका परसेंटाइल आना चाहिए था उसमें एटलीस्ट 20-30% यू कैन इम्प्रूव, ठीक है? तो किसी का 90 आ रहा है तो ऑब्वियसली इतना नहीं होगा, बट यू विल सी ए ट्रमेंडस जंप इन योर परफॉर्मेंस, इतना परसेंट मार्क्स तो इम्प्रूव हो सकता है एटलीस्ट, ठीक है? सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है. सो वी जस्ट फॉलो दिस टिप्स नाइसली, यू कैन डू मिरेकल्स. एंड जेईई नीट ऐसे कुछ नहीं कि बहुत टफ एग्जाम है और आउट ऑफ द वर्ल्ड, ऐसा नहीं है. इफ़ यू सी द पेपर्स लेवल, इट्स नॉट दैट यू नो बहुत इनक्रेडिबली टफ है, बट इट्स रिक्वायर्ड दैट यू शुड बी डूइंग कंसिस्टेंट एफर्ट्स. हार्डवर्क आपको अच्छे से करना होगा, थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा, पैनिक नहीं करना पड़ेगा, टीचर्स को फॉलो करना पड़ेगा, थोड़ा भरोसा रखना पड़ेगा खुद पर, देन यू कैन डू दिस एग्जाम वेरी नाइसली, ठीक है? सो ये सब चीज़ था, ओके? एंड होप लूज करने की जरूरत नहीं है, ना? देयर इज लॉट ऑफ टाइम इन हैंड, इफ यू यूटिलाइज दिस टाइम वेरी नाइसली, वी आर वेरी श्योर कि आप लोग मिरेकल्स कर सकते हैं, ओके? सो विश यू ऑल द बेस्ट फॉर योर एग्जामिनेशन, ठीक है? थैंक यू वेरी मच.